सो मैं घर से फार्म पर जा रहा हूँ। देखते हैं आदर्श कौन सी स्कूटी लेकर चले या फिर बाइक। ये जो हमने अभी न्यूली गाड़ी का रिव्यू हम अगले वीडियो में आपको देंगे। सो फाइनली खेत वाली बाइक पे पता है हमारी चाबी घर पे है तो घर के अंदर हम जाएंगे नहीं। सो स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट। फर्स्ट किक में आई थिंक नहीं होगी बट कोशिश करेंगे। ये हमारा गांव है। एडी खेत में आ चुके हैं। फाइनली हमारी धन्नो खेत में आ चुकी है। सनसेट होने वाला कुछ देर में देख सकते हैं। ये गाइस जो मैंने डायरेक्ट की थी उसको ऑफ करना पड़ेगा। ये हमारी पानी का मशीन है। इसमें एक चेहरा दिखाए पानी देते हो। हाय ब्रो हाय तो फाइनली आइए। ये हमारे गोलू भैया ये देखिए हमारी उन्नत किसानी। ये कौन सा है? अच्छा ये स्टार 444 वैरायटी है। इसकी जितनी इस्तेमाल की जाएगी उतनी पैदावार मिलेगी। लगभग कंपनी करती है कि 11 से 12 आप अच्छी मेहनत कर लोगे तो बिल्कुल मिलने वाला है भाई। अरे सीन ही सीन है बड़े भाई। स्टार 444 ये 28 दिन की फसल हो चुकी है और इसमें हमने शिव शक्ति के स्प्रे किए थे। इससे पहले हम अदर कंपनियों के स्प्रे किए थे लेकिन उसको काम नहीं कर पाए थे, वीडियो को नहीं मार पाए थे। शिव शक्ति या फिर मच्छर किसी तरीके से कोई नुकसान नहीं दिख रहा है। आप फसल देख सकते हैं। जूम करें देख लीजिए नए पत्ते भी आराम से अच्छे निकल रहे हैं। कोई दिक्कत कोई इशू नहीं है। तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि जुपिटर 5 शिव शक्ति की दवाएं हैं उसका उपयोग करें। मैं कोई एजेंट नहीं हूँ ना मुझे उस कंपनी से कुछ प्रॉफिट है, बट मैं चाहता हूँ मेरे साथी किसान भाइयों को अच्छा मुनाफा हो, अच्छा फायदा हो। ऑर्गेनिक चीज है तो आप ऐसे ही ठीक होगी अपने लिए। स्टार 444 कहीं पानी ज्यादा निकल गया तो उस वजह से वो गड़बड़ हुई थी, लेकिन मैंने फंगीसाइड का यूज किया तो काफी अच्छा रिजल्ट मिला। थोड़ी प्यास उमड़ रही है तो ट्यूबवेल के पास चला जाए और पानी को पिया जाए। प्लीज कम अप। है गाइस हाँ चलें बताएं जी। हाँ ये देखिए नीम के पेड़ के पास 7.5 की मोटर डाली है और 5 स्टेज का पंप डाला है। हाँ तो आपको इसका लेवल भी बताएंगे। देख सकते हैं आप ये हमारा पूरा खेत दिख रहा है आसपास पूरा। 40 फीट में निकल गया था पर हमने कहा कि फ्यूचर का सोचते हुए 120 फीट तक का करवाया है। देख सकते हैं हमारा ट्यूबवेल है। और है गाइस आपको किसानी से रिलेटेड XYZ एक चीज की जानकारी, ट्रैक्टर से लेके एक चीज किसानी की एक पहलू तक की जानकारी देंगे हम। स्टार्टर कृपया चालू करें। हाँ लाइट का खेत में होना काफी अच्छी बात है। चले भाई ये हमारे न्यू किसान आदर्श BSc एजी ये पाइप में जा रहा है पानी। हाय हाय क्या तो सनसेट हो रखा है ब्रो। एंड आईफोन का व्यू ही अलग है ब्रो। आईफोन ही ये व्यू को निखार रहा है मेरी जान। पानी आ चुका है। हमसे पहले पानी आ चुका है तो देख सकते हैं आप स्टेज से कितना फर्क पड़ता है। हमने जो है CRI कंपनी की मोटर डाली है इसके अंदर। देखते हैं हम सब देखिए पानी पीकर दिखाएंगे। आप प्रेशर भी देख सकते हैं उसका। चश्मा पहनने का रीजन है आप उसका मैं बताऊंगा आपको। अरे बॉटम पे बहुत ये व्यू देख सकते हैं आप सनसेट का। सुबह 5 बजे आपको सनराइज का व्यू दिखाई जाएगा। पानी के साथ वाला व्यू दिखाएगा। क्या बात है, मतलब मैं भी आ चुका हूं क्या? ये वेदर जो आप देख सकते हैं आज काफी अच्छा वेदर है। काफी हमारे खेत में पानी भी चल रहा है और स्प्रे वगैरह की नीड होगी या नहीं होगी देख रहे हैं हम लोग। हम निरीक्षण करने आए हैं हमारे खेत में। ये देख सकते हैं आप कितनी प्यारी सी नीड है। 20 मार्च को मैंने स्टार 444 की बोनी की थी और आज हो चुके हैं 30 तारीख में 1 महीना कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस ये हमारा छोटा सा
रुकने के लिए फार्म लगे हैं, प्रेशर पंप वगैरह ताकि हमारी दवाइयाँ वगैरह हम रख सकें। तो आइए हम हमारे पड़ोसी किसान भाइयों से बातचीत करते हैं, उन्होंने कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल किया है, कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल किया। देखिए काफ़ी अच्छी किसानी कर रहे हैं, है ना। आइए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें यार। हाँ जी, आपने कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल किया है आप बताएं हमारे व्यूअर्स को यूट्यूब पर। अरे देखिए कोरोजन एक ऐसी दवाई है जो हर एक किसान मूंग के लिए सजेस्ट करेगा तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमको देखने को मिलता है। कोरोजन सबसे बेस्ट है ना, देख लीजिए। और ये किसान ऐसे हैं हमारे ठाकुर साहब हैं और ये खुद ब खुद पानी देते हैं ताकि ये किसी दूसरे बंदे पर निर्भर नहीं हो। वजह यह है कि दूसरे पर कहेंगे तो वो इतनी अच्छी तरीके से किसानी नहीं कर पाएगा और उत्पादन भी नहीं हो पाएगा। जी और दादा जी कैसे आप? बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा लगा, व्यूअर्स को भी अच्छा लगा, मुझे भी अच्छा लगा। तो मिलते हैं साथी लोग अगले ब्लॉग में। थैंक यू सो मच। तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए ये हमारे चाचा जी के बच्चे लोग हैं। थैंक यू गाइस। बगले चले बगले आइए किसान भाइयों के लिए मूंग, सोयाबीन, चना, गेहूं और अलग-अलग किसानी और उसकी टेक्निक्स को जानने के लिए